Yeah, good morning everyone. Today we will be doing averages and this is going to be an amazing experience for you because after this class your fear of averages will go out. Both for quant and for your data interpretation, your averages will be covered to the best possible extent. I will be taking it from basics and we will learn some amazing tricks today which you can apply to almost any question, right? In your CAT examination, and this video is also useful for other competitive examination, those who are watching, right? So guys, this video is on averages. As you know, average is nothing but sum of all the numbers divided by the number of numbers, right? This is a series of four videos. Averages, today I am doing the basic, and on Thursday we will be do average advance. And then we will be doing mixtures and allegation, which I consider to be the reverse of the average. And then we have one class dedicated to the questions on averages and your mixtures and allegations. Those questions definitely will be slightly higher level than what we will be doing in the basics one. So basics, try to ensure that you are able to, you know, get the crux of what we should be doing, right? It is very important you should be able to get the, you know, basics right. Basics are very important for any competitive examination, and with this class you will be able to master the basics like anything. So let us go ahead and start today's class. See, the things that you will be doing is average concept, and uske baad phir kharbuja katega sab mein batega, and average is between highest and the lowest. If gap is same, then middle. These are the thing which we will be discussing. अभी के लिए आपको इसमें ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्या लिखा हुआ है. First, let us understand what it is. This is the temperature, let us say, or maybe the production of a company, and anything, it can be anything. So just assume that this is a this is given to you as the production of monthly production of any company, right? So you see it in November it is 49, and in your August it is 50. So there is a slight decline in February. Yeah, here is a curve, right? So this is, this curve goes like this, and now you see that here we have the value less than the average, and here we have the value more than the average, and this value may be the average. So average helps us understanding the data broadly, right? The whole of the data we can understand much easier way if we know the average. We all apply average in our day-to-day life. Lagate na bhai, sab log apni jeevan mein apply karte hain average ko day-to-day life mein. For example, aap log cheezon ko mix kar lete hain, right? For example, you want to buy clothes, so all dresses you may not buy the expensive ones. You buy some medium ones and one or two very good ones, so which average out your expenses. Yeah, even when you buy something to eat, when you go and have a dinner outside, aajkal to khair band hai, jab khulega tab yaad karna, right? So you order one to a costly dish, maybe one paneer dish, where you can say paneer tikka, or and then you order french fries also. So paneer tikka is a is a very expensive one, whereas the french fry is relatively cheaper. So mixture of this makes the snacks part effective. Same way you malai kofta you may order, and then you order dal makhni also. So this also balances out, this averages out your this thing. And in your CAT preparation also, one day you may give 7-8 hours josh aa jata hai bande ko ki aaj chak denge fatte CAT ko, तहस महस कर देंगे, तो भाई वो ज़्यादा घंटे पढ़ लेता है, और फिर उसके बाद फिर वो थोड़ा सा एक दिन मोटिवेशन डाउन हो जाता है, या कुछ मन नहीं करता, या कहीं और मन होता है तो एक ही घंटा पढ़ पाता है. सो ऑन एन एवरेज यू मे बी रीडिंग 5 आवर्स अ डे. सो व्हाट एवरेज गिव्स अस, एवरेज हेल्प्स अस अंडरस्टैंडिंग द डेटा इन अ मच बेटर वे, राइट? एवरेज हमें क्या हेल्प करता है? एवरेज हमें डेटा को समझने में हेल्प करता है कि हमारा डेटा कैसा है, उसमें एक एवरेज दे देता है, राइट? फॉर एग्जाम्पल वी विल ओवर द ईयर्स वी विल से व्हाट इज द एवरेज स्कोर ऑफ क्वांट, राइट?
which gives you, let us say, 90 percentile, average score of quant, which gives you 90 percentile. So that score is, you know, helps you understand, you know, 1 year it may be, let us say, I'm just assuming it is to be 27, right? So 1 year it may be 28, another year it may be 23. Right, or maybe 1 year it may go 35, but on an average it is this thing. But by and large, if we see the overall score, so 95 percentile is equivalent to 125 score. Over the years we have seen this, by and large in CAT overall 95 percentile is. So what we will do is we'll take the values, sum it up, divide by number of numbers, then you will get the average. Now, what type of questions you get from average? Few questions are simple concept average, which we will be doing it. Another is when you add something, the average changes. No, there may be change in average with the addition of somebody. There may be a change in average where a person leaves the group. And it can be about two people, it can be about three, it can be about multiple people, right? And there may be change in average of the ages of the people with the, you know, change in the years, right? And maybe coming of the new family member and the older family member may be leaving the group. So that way we have the changes in average. We get so many questions in DI. At the same time, we get, you know, every year one or two question on averages in your CAT examination. So let us see how we can go ahead with this. So this is sum of the numbers divided by numbers is my average. Sum of the numbers divided by numbers is equal to average. So average you can also say into the sum is equal to. Aur kaise dekh sakte hai bhai average ko? How we can say sum is equal to average into numbers. So pehle tumne kaha ke bhai average is equal to sum of the numbers divided by number. Right, and then sum agar nikal lo to average multiplied by number. See, let us say I am doing 20 questions per day, and in a month if I am doing 30, so I will be able to do 600 questions every month I will be able to do 600 questions. If you have to find the numbers, like somebody is doing 1000 questions a month, right, approximately divided by 30, he is doing approximately 33 questions. राइट तो इससे भाई हमें क्लियर हो जाएगा कि एवरेज हमारा कहाँ पे जा रहा है और एवरेज हमें क्या बताता है एवरेज टेल्स अस द सेंट्रल टेंडेंसी राइट सेंट्रल टेंडेंसी ठीक है सेंट्रल टेंडेंसी क्या है बेसिकली उस वैल्यू का सेंट्रल वैल्यू क्या है देर आर मेनी अदर सेंट्रल टेंडेंसीज लाइक मीडियन इज अनदर सेंट्रल टेंडेंसी मोड इज अनदर सेंट्रल टेंडेंसी राइट सो देर इज अ डिफरेंस बिटवीन एवरेज और मीन mean, median and mode, that you should also be knowing what is the difference between mean, median and mode. Yeah, first we'll do this question, then I will also explain you the difference between mean, median and mode. Don't worry. G, carry on. Total marks is 15 students is 360. Unka average pata karna hai hame. To kuch bhi nahi karenge bhai. 360 pehle se diya hua hai. Divide by 15 kar denge. Answer aa jayega. 2 dozen bananas is 70. Price of a single banana. 72 divide by 24. It gives me 3 as the answer. This is just to understand what do we really mean by average. Now it says the class marks is 300. Average students, number of students pata karna hai, average 37.5 hai. So we know 300 divided by 37.5, it shall be very easily giving me 8. Right? Isn't it? Yeah, it should be very easily giving us 8. Dividing this calculation, you need to be very strong. The average, now here comes a question which will slightly take some time. The average price of an apple is 30 rupees per dozen. The Kela Singh wants to buy 80 apples, find the money required for that. So here we say, okay, what is my average price of dozen? It is 30. What is the average price of one apple? So this is 30 upon 12. And I want to find the price for 80 apples. So I will multiply it by 80. So I will be able to, you know, get the answer as 200. A fairly easy one. Now moving to the next question, where we says find the average of three numbers. So here it is given as three numbers. I've just taken any random number, 57, 64 and 53. So I add it up all them. I will try adding these two first because they can add it to zero. So it is 110, 174 divided by I will do 3, my answer will come out to be 58, right?
Answer is 58. So here comes the question for you guys. Find the average of first three prime numbers. First three prime numbers, don't take one as part of this because one is not a prime number. Prime numbers start with 2. So 2 plus 3 plus 5 divided by 3. It will give you how much? 10 by 3. It will give you your answer as 3.33. Okay. Now what I want you to understand is that average will come somewhere in the middle. Average will always come somewhere in the middle. So 53 is the lowest number, 64 is the highest number. So my average is going to come in the middle. This is what we need to understand. Here also my average is going to come near the middle one. Okay. So this you can do it. Average of first five prime numbers. Quickly. पहले वाला क्वेश्चन कीजिए, बाकी बाद में कराता हूं मैं. एवरेज ऑफ फर्स्ट फाइव प्राइम नंबर्स कैसे कैलकुलेट करेंगे? फाइव प्राइम नंबर्स को ऐड कर लो भाई. टू प्लस थ्री प्लस फाइव प्लस सेवन प्लस इलेवन, वी विल डिवाइड इट बाय फाइव. व्हाई फाइव? बिकॉज देयर आर फाइव नंबर्स, राइट? तो दिस इज सम ऑफ द नंबर डिवाइड बाय एन. आई होप यू गॉट इट नाउ. सो दिस इज 28 divided by 5, it gives me 5.6, right? Did you get it? It is coming near the center. Even if we have a very large number, so my average will come near the center. And the central value we call it as, this central value is called median, right? Central value is called median. Now, median jo hai, wo mera central value hai. एवरेज वैल्यू नहीं है, मीन नहीं है. सो मीडियन विल ऑलवेज बी इन द मिडल. मीडियन विल ऑलवेज बी इन द मिडल. आधे लोग इधर जाएंगे, आधे लोग इधर जाएंगे, बाकी लोग इसके पीछे आए, क्योंकि ये अंग्रेजों के जमाने के जेलर हैं, है ना? वो देखा होगा आपने शोले मूवी में, वो कहते हैं आधे लोग इधर जाओ, आधे लोग इधर जाओ, बाकी लोग उसके पीछे. वो जो जिसके पीछे आना है ना बाकी लोगों ने, वो हमारा मीडियन है. और वो मीन के आसपास में ही होता है. मीडियन और मीन बहुत ज़्यादा अलग अलग नहीं होते हैं. जैसे कि यहाँ इस क्वेश्चन में देखते हैं, इसका अगर आप एवरेज फाइंड करेंगे, इसका मीन फाइंड करेंगे, इसको ऐड किया हमने सेकंड क्वेश्चन को. सो देयर यू विल फाइंड दैट द टोटल इज 70 एंड व्हेन यू डिवाइड 70 बाय 5 यू गेट 14. योर मीडियन इज एग्जैक्टली इन द मिडल ऑफ इट, राइट? एग्जैक्टली इन द मिडल ऑफ इट. See, because your mean is equal to median. When your mean is equal to median? When your gap between the numbers is same. So here it is increasing by 3, right? 8, 11, 14, 17, 20. The gap between all the numbers is 3 or same, or we technically call it as an AP. So what we see, guys, is this is your mean becomes equal to median. ये किस केस में होगा? जब हमारा क्या होगा? जब हमारा एवरेज, जब हमारे नंबर्स का गैप सेम होगा, अगर हम उसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा लेते हैं, राइट? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. अब देखो यहाँ गैप सेम है. हियर इज द गैप सेम, राइट? गैप सेम है सब में, 3 3 3 3 3. तो चुपचाप आप बता सकते हैं कि मिडल वैल्यू क्या है? मेरा मीन है. मिडल वैल्यू क्या है? मेरा मीन है. ये मीडियन भी है. बट अगर ये गैप सेम नहीं है तो भी आप कहेंगे कि जो मेरा मीडियन है वो मीन के आसपास में होगा, राइट? गाना भी है ना, तू ना जाने आसपास है खुदा. तो ये जो खुदा है ये आसपास में ही है. आप मीडियन पता कर लो, मीन पता लग जाएगा. मीन पता कर लो, मीडियन पता लग जाएगा. अगर गैप सेम होगा तो एग्जैक्टली डिट्टो होंगे. हाँ जी, ये क्वेश्चन देखते हैं फटाफट. कुछ नहीं करना इसमें, इसमें आपने उनकी एवरेज पता करनी है भाई. तो आपको क्या करेंगे, 15, 16, 20, 21, इनको ऐड करो फटाफट. सेवेंटी टू आ गया, डिवाइड बाय 4, 18 आ गया, राइट? सो इट इज समवेयर 15, 16, 20, 21. तो इसके बीच में जो सब वैल्यूज हैं, दे ऑल आर मीडियन. दे ऑल आर मीडियन बिकॉज मीडियन डिवाइड्स माई होल नंबर्स इंटू टू ग्रुप्स, राइट? टू ग्रुप्स. अगर तो मेरे इवन नंबर होंगे, क्या होंगे? इवन नंबर, तो भाई मेरा मीडियन बीच में होगा.
और अगर मेरे ऑड नंबर्स होंगे तो मिडिल वाला नंबर ही मेरा मीडियन होगा, राइट। माई मिडिल नंबर इज मीडियन, क्योंकि देखो ना, अगर 15 लोग हैं भाई तो ये एक नंबर, 8 नंबर ही बीच में आ गया, ठीक है, 7 इधर आ गए, 7 इधर आ गए। अगर बंदे ही 14 हैं तो 7 इधर, 7 इधर, ये बस इसके बीच में होगा कहीं, राइट। ओके गाइज, लेट्स गो अहेड दिस क्वेश्चन, गिव मी आंसर ऑफ दिस क्विकली। फटाफट इसका आंसर दीजिए। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बट बहुत कुछ सिखा के जाएगा ये क्वेश्चन हमें, ठीक है। देखने में बड़ा सिंपल क्वेश्चन है, 30 से लेके 50 तक के एवरेज नंबर्स का हमें एवरेज पता करना है। इट्स अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, बट दिस क्वेश्चन इज गोइंग टू टीच अस अ लॉट। Can we see this now, guys? Now let us see. So this is 30 to 50. So what are the prime numbers between that? It is 31, 32. No, no even number is prime after 2. So it is going to be 31 ke baad 37. Yeah. And then 41, 43 and 47. Sorry, divide by 5. Sum of all the numbers divided by 5 is going to be your so-called average. इनको divide कर लेंगे, वो आपका average आ जाएगा. So अगर हम इसको देखते हैं, सभी को average out करते हैं, the sum becomes 199 and divide by 5, it gives me nothing but 39.8 as my sum. Right? So 39.8 approximately 40 is my answer. Atul Mittal, Sonia Singh, Veda Richard. 39.5 नहीं है, द आंसर इज 39.8. सो 39.8 इज द आंसर, राइट। सो व्हेन वी सी दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन हियर, यू अंडरस्टैंड दैट दिस सम ऑफ द नंबर डिवाइड बाय दिस इज एवरेज, दिस इज ए ओल्ड ट्रेडिशन मेथड, वी कैन डू इट दिस वे, नो इश्यूज। अब देखो यार, अगर मेरे को ये नंबर दिया, आई विल टेक द फर्स्ट नंबर 31, I will take the last number 47, add it up 78, divide by 2 39. This is going to be near my average. This may not be exactly my average, but ये number मेरा average के पास में होगा. So हम क्या कहते हैं, my average is equal to approximately equal to highest plus lowest divide by 2. ठीक है, जब छोटे number हैं यार ये फर्क नहीं पड़ता है, बट अगर मैं कह दूं कि भाई 30 से लेके आप 150 तक के प्राइम नंबर्स की एवरेज पता करें, सो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू डू इट इंडिविजुअली। सो देयर फर्स्ट माय अप्रोच विल बी, सो दिस द सम इज 180 डिवाइड बाय 2 90, माय एवरेज शुड बी अराउंड 90, या इट कैन बी प्लस 5 माइनस 5, बट इट शुड बी अराउंड दैट ओनली। आर यू क्लियर? ओके, दिस इज द फर्स्ट अप्रोच। And second approach is you take the middle value as your answer, right? You assume it to be your average. You assume it to be your average. That can give you a fair idea about what exactly the average is, right? But it may not be true. You may be looking for the exact answer. आपको चाहिए यार कि भाई सही आंसर बताओ मेरे को, exact चाहिए। तो क्या करना भाई? तो आपने क्या करना है? ठीक है? दोबारा से मैं numbers को लिखता हूँ। फटाफट लिखेंगे। 31 and 37, 41, 43, 47. तो जैसे मैंने बताया था आपको कि फर्स्ट और लास्ट नंबर का डिवाइड बाय 2 करके आपका एवरेज आ गया 39. इसको रख लीजिए, अज्यूम इट टू बी एवरेज। तो इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, बाकी सब में से 39 को माइनस कर दो, इट बिकम्स माइनस 2 प्लस 2 एंड प्लस 4। जो जितने भी नंबर बचे उसमें से हमने क्या किया, 39 को माइनस कर दिया 39 को माइनस। अब जो बच गया हमारे पास, इसको ये कट कर, ये 4 बच गया, सो 4 डिवाइड बाय 5, ठीक है, सो दिस गिव्स मी 39.8। अब इसका बेनिफिट क्या है कि हम जो एवरेज कैलकुलेट कर रहे हैं वो स्टेप्स में कर रहे हैं, राइट। पहले स्टेप में किया, दूसरे स्टेप में किया,
अगर हमारा काम 39 से ही चल गया, ऑप्शन बहुत दूर दूर है तो नहीं करने की ज़रूरत है भाई, बट अगर आपका ऑप्शन क्लोज आ गया, 39.2 है, 39.7 है, 40.1 है, तो हमने क्या करना है, पहली और लास्ट वैल्यू को छोड़ देना है, बाकी जो बची हुई वैल्यूज़ हैं उसमें से जो हमारी एवरेज आई है अज्यूम करके उसको माइनस कर देना है, तो और उनको सभी को जोड़ देना है, और जो बच गया तो उसको सब में डिवाइड कर देना है। क्यों? क्योंकि खरबूजा कटेगा सब में बटेगा, खरबूजा कटेगा सब में बटेगा। ठीक है, जो पीस आपका एक्स्ट्रा रह जाता है उसको डिवाइड करो और बांट दो। क्या बोलेंगे? खरबूजा कटेगा सब में बटेगा। ये बहुत काम आएगा आगे हमें जाके, जस्ट समझाने के लिए मैंने ये आपको इलस्ट्रेशन दिया है कि खरबूजा कटेगा सब में बटेगा। फटाफट ये क्वेश्चन करके दिखाना, क्विकली डू दिस क्वेश्चन एट स्पीड ऑफ थॉट। जल्दी से बेटा जी, जी अब इसमें क्या देखेंगे, 50 to 70 है, पहला आंसर आ गया हमारा 60। आंखें बंद करके ना प्राइम नंबर ढूंढने हैं ना कुछ ढूंढना है, 50 से भैया 70 ले लो, दोनों नंबरों को ऊपर नीचे कर लो, या सोनोरस करण, वी विल बी कवरिंग द होल सिलेबस ऑन यूट्यूब, डोंट वरी, राइट, जस्ट सब्सक्राइब टू द चैनल एंड keep doing the assignments and the class test which is available on your app. There is a app on Android with the name of My Career, and please download that app and there you join this batch YTCAT 2020. Any problem persist, contact at this number. Okay, तो पहला तो 60 आ गया, दूसरा हम method क्या करेंगे, 51 is not a prime number guys, right, 59, even 57 is not a prime number, you may take 57 as a prime number, and then 61 and 67, 69 is also not a prime number, so these are only four prime numbers, if you will add them you will get 240 and divide by 4 it gives you 60 only, by luck it is coming exactly same, but even if your numbers are random it will be slightly higher or slightly lesser than that, right, so you can very easily do it by doing this, and then you know if really you want to do it, you know, so you see the highest number 57, lowest number 67, right, take difference of these two, sum of these two number divided by 260, so this is -1, this is +1, -1 + 1 goes out and the number comes that way, very good. Okay, can you tell this number? Average of these four numbers is 12. You have to find the value of x. Yes, Sonaras Karan, this is my duty and I am doing it. Hope this course will help you out a lot. Please do spread to those who are not able to take the full course anywhere else. They can very well join here. जी अब इस पे भी देखो, कुछ लोग क्या करते हैं, इक्वेशन में चले जाते हैं, है ना, हमें इक्वेशन में नहीं जाना, ये मैं थोड़े इजी बता रहा हूँ ताकि इसको हम अप्लाई कर सके जब डिफिकल्ट वाला करेंगे, राइट भैया, जो क्वांट के तोड़ू लोग हैं उनके लिए चौथी क्लास का थोड़ा इंतजार करें, तीसरी और चौथी क्लास का, ठीक है, और बाकी जो मेरे जैसे जिनका क्वांट थोड़ा सा वीक है वो अभी से करें, क्योंकि बेसिक्स करोगे तो आगे अच्छे तरीके से हो जाएगा। तो 12 14 16, पीपल डू इट, 12 + 14 + 16 + x / 4 = 15, यहाँ से वो आंसर निकालते हैं, राइट, बट हम कैसे करेंगे कि मान लो सभी लोग एवरेज ही हैं, राइट, सो ये क्या हो गया, इसको माइनस कर दिया, -3 आ गया, ये क्या आ गया, -1 आ गया, ये क्या आ गया, +1 आ गया, अब नेट नेट मेरा जीरो होना चाहिए क्योंकि एवरेज शुड रिमेन सेम, राइट, तो +1 - 1 चला गया, अगर ये -3 है दिस वैल्यू हैज टू बी +3, तो भैया ये 15 है और x +3 हो गया, 18 आंसर आ गया, डिड यू अंडरस्टैंड दैट, राइट, ऐसे इसको कर सकते हैं, हमें ये नीचे अलजेब्रिक फंडा लगाने की जरूरत नहीं है, ये समझना है हमने, राइट, दिस इज वी हैव टू अंडरस्टैंड, राइट, कोई कम आएगा कोई ज्यादा आएगा, मोटा मोटा कहां बैठेगा, पढ़ता क्या लगेगा वो समझना है, व्यापार की भाषा में समझना है, अलजेब्रा की भाषा में नहीं समझना, क्योंकि व्यापार में अलजेब्रा नहीं चलता है, राइट, वहां पे कॉमन सेंस चलती है, और वो ऐसे करने का है, ऐसे समझने का है इस चीज को, राइट,
और वही लोग अच्छा कैट में कर पाते हैं जिनको ऐसा समझ में आता है. इक्वेशन वाले लोग अक्सर फंस जाते होते हैं. राइट, ओके, लेट्स डू दिस क्वेश्चन ऑल्सो. फटाफट ये क्वेश्चन करके देखेंगे. इसका मीन 12 पता लगा और हमें x की वैल्यू पता करनी है. राइट, तो फटाफट आप क्या करेंगे भाई, अगर 12 है उसको एलिमिनेट कर दो. अगर 12 है उसको एलिमिनेट कर लो. और अगर आप हरियाणा रोडवेज की बस में गए हैं तो उसमें कंडक्टर भाई सब क्या करते हैं, अगर उनके पैसे छुट्टे नहीं होते तो एक दो जनों को 5-5 रुपए देने हैं तो एक बंदे को 10 का नोट दे देते हैं और इसको कुछ भी नहीं देते, बोले भैया बांट लेना. आर यू अंडरस्टैंडिंग इट? तो ये वाला चीज़ हम यहाँ पे कर सकते हैं. हरियाणा की कंडक्टर की बस वाला काम कर दो. तो अगर 12 नहीं मिल रहा तो दोनों का जोड़ 24 देख लो अगर कहीं मिल रहा है, और उनको निकालते रहो. राइट, तो 9 और 5 24, इसको निकाल दीजिए बाहर. राइट, 11 और 13 24, ये भी बाहर चला जाएगा. आर यू गेटिंग? 7 और 17 24, इसको भी आप खाली कर सकते हैं. 9 3 और 21 24, ये भी आपका चला जाएगा. राइट, नो, हेयर वी हैव 9, हेयर वी हैव 18. सो 9 and 18 गिव्स मी, या इट गिव्स मी 27. सो इट इज प्लस 3. इट इज प्लस 3. सो वट आई एम गेटिंग आउट ऑफ द होल ट्रांजेक्शन इज प्लस 3. दिस हैज टू बी माइनस 3. सो एक्स कम्स आउट टू बी 9. क्योंकि मैंने सबको 12 अज्यूम कर लिया और वो डिवाइड कर दिया. और फंडा क्या लगाना है भाई, खरबूजा कटेगा सब में बटेगा. ठीक है, खरबूजा कटेगा सब में बटेगा. ठीक है, पेयर्स बन गए हमारे. ये पेयर बन गया 24 का, ये पेयर बन गया 24 का, और 15 और 9 का पेयर बन गया 24 का, और 13 और 11 का बन गया 17, 21 और 3 का पेयर बन गया 24 का. क्या बच गया भैया, 8 और 9. 8 और 9 27 हो गया. 24 होना चाहिए था तो ये प्लस 3 हो गया. तो जो बाकी x बच गया ये माइनस 3 होना चाहिए. राइट, इज इट क्लियर? इज इट क्लियर टू यू ऑल? या वेरी गुड, दोज हु आर गेटिंग 9 एज द आंसर. ओके, डू दिस क्वेश्चन क्विकली. राम का एवरेज एक्सपेंडिचर कितना था भैया? 90 था. एक्सपेंडिचर ऑन फर्स्ट 3 days ये था. व्हाट शुड बी ऑन एक्सपेंडिचर ऑन द 4th day? तो 90 है, तो 95 और 85 आपस में सेटल हो गया. ठीक है, एक प्लस 5 है, एक माइनस 5 है. ये मेरा बच रहा है 100 plus 10, तो भैया 4th day होगा माइनस 10, विच इज 80. इज इट क्लियर? पकड़ में आया? अच्छा हाँ, सॉरी, वो 9 कट गया था पिछले क्वेश्चन में. हाँ, वो थोड़ा सा मेरा ये राइटिंग पैड इतना स्मूथ नहीं है, तो ये 9 और 15 चला गया और 7 और 13 चला गया. 8 11 और 13 चला जाएगा. 3 और 21 चला जाएगा. अच्छा, ओनली 18 इज लेफ्ट. सो दिस 18 इज प्लस 6, सो दिस शुड बी माइनस 6. 18 और x का पेयर बन गया ना, तो 24 बनना चाहिए, तो x 6 आ गया. ठीक है, सॉरी फॉर दैट. हाँ, राइट, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस. ये 80 आ गया सबका. ओके, सो एवरेज इज बिटवीन हाईएस्ट एंड द लोएस्ट. और हमने सीखा खरबूजा कटेगा सब में बटेगा. अब एक नीचे दो चीजें लिखी हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से. कैट में क्वेश्चन भी आया हुआ है इस चीज को लेके. इफ ऑल नंबर्स आर सेम देन द नंबर इज एवरेज. मतलब क्या है कि अगर सभी नंबर 7 7 7 7 7 हैं, जितने मर्जी नंबर ले लीजिए, एवरेज विल बी 7. राइट, इफ ऑल नंबर्स आर सेम, राइट, then my average is equal to 7. But if one number is more than average, right, let us say I have a one number 7, another number 8. So there has to be, 7 is average. So there is a one number which is more than this. So there has to be at least one number which is lesser than that. Right? बहुत सारा हो सकता है, 8 8 8 8 8 हो सकता है, और हो सकता है एक ही माइनस टू ही इसको सेटल कर दे एवरेज को. यहाँ बहुत सारे हो सकते हैं, बट कम से कम एक नंबर इधर होगा ही होगा. राइट, ऐसा नहीं हो सकता कि भाई सारे के सारे नंबर इधर पलट जाएं. एवरेज कैन नॉट बी योर हाईएस्ट और लोएस्ट नंबर. नो, इट हैज टू बी बिटवीन द हाईएस्ट एंड लोएस्ट. अदरवाइज ऑल नंबर्स हैव टू बी सेम. दिस एवरेज हैज टू बी, यू नो, ये वेट कहीं ज्यादा हो सकता है. जैसे इस साइड थोड़ा वेट ज्यादा है, ये
right? But average has to be between highest and lowest. Highest और lowest के बीच में ही होगा average. ठीक है, उसके साथ और बहुत कुछ है, but we have to focus on that average is always between highest and the lowest. Yeah, quickly do this question. I hope you can do this. Average of first five multiples of seven. ये बड़ा important है exam point of view से. तो लोग कैसे करते हैं, 7, 14, इसके बाद 21, 28 and then 35. So average of first five multiples. So 7 plus 35 divided by 2 gives you the answer 21. Right? Gives you the answer 21. Is it clear? Because the gap is same, I will take first number, I will take the last number. I need not write all the numbers. Right? Ab agar keh deta find the average of first 15 multiples of 7. Toh hum kya karte? Pehla number ho gaya bhaiya 7. Aur last number ho gaya mera 15 into 7. Which is equal to 105. So this plus this divided by 2, 56 is my answer. Sare number likhne nahi baith jana wahan pe. Right? Next question. Average of 10 consecutive even numbers is. Because even numbers are, so first even number will be 2 and the last even number will be 20 divided by 2. So this becomes 11. So simply I can say if I have to find the average of n consecutive numbers, it has to be n plus 1. Right? N consecutive number is n plus 1. 50 odd numbers average. First odd number is your 1. 50th odd number is 99 divided by 2. It comes out to be 15. So average of 50th odd number is, 50th odd number is n itself, right? Jitne odd number honge, utna hi answer aa jayega, right? The number of odd numbers is the answer, right? Here for even number you have to plus 1, and for total numbers, you know, any consecutive number, for example, you have 10 consecutive numbers, no even, no odd, just 100 consecutive number, let us say, so it has to be 1 plus 100 divided by 2. It is n plus 1 divided by 2. If it is a natural number, if it is a natural, first natural number. And when these are even numbers, so it is n plus 1. When this is odd number, it is n itself. ठीक है भाई, कि जितने odd number हैं, उनका average कितना आएगा? N आएगा. ठीक है, अब ये हमें help करता है, हमें उनका sum find करने में. जैसे n odd numbers हैं, उनका sum average कितना है, n है, तो total कितना हो जाएगा, n square. It's very simple. अब हम कहते हैं कि 1 plus 3 plus 5 up to 99 किया, tell us the sum. हम बोलेंगे n square आ गया. क्या आ गया भाई, ये 2500. Right? क्योंकि इनका जो average होगा, वो मैंने बताया आपको, जितने number है उतने ही होगा. Average will be n. Right? Average will be. Yeah, do this question quickly. फटाफट करके दिखाओ भाई ये question. 11 से 63 तक numbers हैं, उनका average पता करना है. So 11 plus 63 divided by 2 gives me answer as 74/2, 37 is the answer. कोई बात नहीं, धीरे-धीरे difficult पे भी move करता हूँ, चिंता मत करो. ये सबके लिए थोड़ा basic अच्छे तरीके से करा दे, ताकि फिर advance we move kar sake. This already we have written it, right? This is, you can take the screenshot also. Ye likh liya bhai. Aage chalte hai thoda sa. Average of 91 natural numbers, quickly. It will be 91, 1 plus 91 divided by 2, 46. Average of first 10 even numbers. It will be 46. Average of first 10 even numbers. First 10 even numbers will be 11. First 10 odd numbers 15. इसमें हमने क्या कर देना है, add कर देना है बस, जितना add किया उसना, 10 numbers हैं तो एक add कर दिया 11 हो जाएगा, 15 odd number हैं तो 15 ही रहेगा, right? Okay. Calculate the average of square of first 5 natural numbers, right? So इसमें आपका average कैसे आएगा, square of first 5 natural number, we know 1,
plus 4 plus 9 plus 16 plus 25. Sum of all these divide by 5. Let us see how much is the sum. This is 55 divided by 5. Answer is 11. Right. Usually we say what is the sum of squares of a natural number. Kya hota bhai? N into n plus 1 into 2n plus 1 divided by 6. This is your sum of squares. Right. Now this to be divided by n. So if we divide by n, so this goes out. So it is n into n plus 1. Formula yaad nahi karna hai, right? 2n plus 1 divided by 6. Squares or cubes ka average kam aata hai, but phir bhi isse main ye just aapko ye formula bata dun, to ye aapka aa jayega. Aise hi cubes ka formula kya hota hai? N into n plus 1 divided by 2 is pure ka whole square. This is the sum of cubes. This is sum of cubes. Right? Sum of cubes. Right? Ab isko n se divide kar denge, aapka answer aa jayega. But ye agar aayega tabhi karna hai. Iske liye aapko zaruri nahi hai ki iske liye koi shortcut develop karna hai, because cubes ka average aur squares ka average bahut kam aaya dekhne ko milta hai. You know, you can just do it by using the formula. Kyunki 5 number hai, to ye 225 bata 5 aa jayega aur ye 45 answer aa jayega. Nothing to worry in this. Okay, can you do this sum? APGP नहीं लगानी है, इसको एवरेज से करने की कोशिश करेंगे. 52 से लेके 100 तक नंबर्स हैं और वी हैव टू फाइंड द सम. हाँ, APGP आता है वो अच्छा है, अगर नहीं आता है APGP तो एवरेज से इसको कैसे करेंगे, राइट? एक क्वेश्चन मैं कराता हूँ, बाकी दो क्वेश्चन आप मेरे को करके दिखाएंगे. सो जब भी गैप सेम होगा, हमने क्या बताया था भाई, जब जब गैप सेम होगा, माई एवरेज इज इक्वल टू हाइएस्ट इंटू लोएस्ट, हाइएस्ट प्लस लोएस्ट डिवाइड बाई 2. So 100 plus 52 divided by 2 is equal to my average, which is equal to 76, right? Yeah, 76 is my average into number of numbers. Kitne number hoge? First or last ka gap le lijiye. 48 divided by 2, kyunki har jump mein main 2 aage ja raha hu, to I need 24 jumps from move from here to here. 24 jumps chahiye mereko yahan se yahan jaane ke liye. ठीक है, अगर मेरे को 24 जंप्स चाहिए, एक जंप मेरा 2 का है, एक स्टार्टिंग नंबर है, तो टोटल नंबर्स हो गए 25. तो आंसर बिकम्स 1900. हमने ना एपी लगाया ना जीपी लगाया और हमारा आंसर आ गया. एवरेज नहीं पता करना था, इनका सम पता करना था बेटा. नेक्स्ट टू क्वेश्चंस करके दिखाएंगे आप फटाफट क्विकली. 51 और 99, 51 प्लस 99 तो एवरेज आ गया मेरा 75 इनटू नंबर, देखो कितने हैं, 51 से 99 वही 48 गए और दो का हमारा गैप है. 24 जंप मारेंगे भैया, 24 जंप मारेंगे, एक खुद वाला स्टार्टिंग वाला नंबर, 25 हो गए टोटल नंबर into 25, 1875 is my answer. 61 to ये करेंगे, आप देखो यहां से यहां गए, 161 by 2 is my average multiplied by the number of numbers. यहां से यहां कितना गए, 39 हम move किए, right? और हमारा हर एक jump कितने का है, 3 का है, so 39 by 3, right? कितना आ गया, 13 आ गया, एक add कर देंगे तो 14 से multiply करेंगे, क्योंकि starting वाला number भी तो लेना होता है ना. 39 by 3, तो ये आ गया हमारा 7 से कट गया, 7 2 and 1 1 2 7 is the answer. 1 1 2 7 is the answer. Please don't forget to share this video so that everyone who wants to understand average and do questions can do it well, right guys? Okay, I hope you understand how to do this average summing up without using AP and GP. AP and GP use कर सकते हैं, बाद में करेंगे अभी. उसमें first term and end term D formula याद करना, लंबा काम करना पड़े. ये basically मैं average समझना चाहते हैं कि अगर हमें average पता है और हमें number of numbers पता है तो total कर सकते हैं. अब यही question कैसे बनता है कि राहुल has
deposited 61 rupees first day in the account. Next day he deposits, you know, 3 rupees more than that. And very next day he deposit, you know, 67. Till the day he reaches the value called 100. Till the day, every day 100. So, right. So what we have to find is how many will be the total deposit in his account. Basically, this algebraic question he is giving us in a statement type, and we should be able to do it and understand it. Right, guys? 1127 is the answer. Can you find the average of above numbers? Now, we have a number, we don't know how many numbers are. So, if we don't know the number, but we know that there is a gap of 3, gap is same. So, first number plus last number divided by 2 is my answer. 19 is my average. Yahan pe this plus this divided by 2 is my average, 40 is my average. Here, 35 is my average. पर ये नहीं सिखाना चाहता, ये तो हम ऑलरेडी सीख चुके हैं. मैं यहाँ क्या सिखाना चाहता हूँ कि जो आपका एवरेज है, अगर गैप सेम होगा, ऑड के केस में मिडल में आएगा, इवन के केस में, ऑड के केस में मिडल वैल्यू होगा, सॉरी, इवन के केस में मिडल आएगा, और जो गैप होगा वो आधा आधा डिवाइड हो जाएगा. आधा गैप इधर, आधा गैप इधर, राइट. ठीक है, इसको हम अप्लाई करेंगे थोड़ी देर बाद. लेट्स सी दिस क्वेश्चन. पहला क्वेश्चन करके दिखाइए. Let us try the first question. 5 consecutive numbers ka average 19 hai. Highest or lowest number bataiye. Ab usually log kya karte hain is question mein? Jinka favorite x rehta hai, wo karte hain x plus 1. Yehi normal approach hai. Plus x plus 2, plus x plus 3, plus x plus 4. Divide by 5 is equal to 90. यहां से हम सॉल्व कर लेंगे. 5x plus 10 is equal to 95 और x is equal to 85 by 5 is equal to 70. So lowest number becomes 17 and the highest number x plus 4 becomes 21. But हम इसको ऐसे कर सकते हैं क्योंकि consecutive numbers हैं तो gap same है. 19 वाला middle में होगा. तो भैया इधर जाइए 20, इधर जाइए 21, इधर जाइए 18, इधर जाइए 17. आंसर आ गया. Got it? अगर 7 नंबर होते तो ये 22 हो जाता और ये 16 हो जाता, राइट. जितने नंबर हैं या तो वो ऑड होंगे. ऑड में क्या लगेगा, आधे इधर जाएंगे, आधे इधर जाएंगे, बाकी अंग्रेजों के जेलर के पीछे आएंगे. और अगर ये इवन नंबर है तो इवन नंबर में क्या करेंगे आप, ये वाला क्वेश्चन जैसे देखते हैं. 27 है एवरेज, और कौन से नंबर है, इवन कॉन्सिक्यूटिव नंबर है, तो भैया हमने 27 लिख लिया. ये एवरेज है, ये मीडियन नहीं होगा. दो नंबर इसके इधर होंगे, दो नंबर इसके इधर होंगे, क्योंकि मेरे कॉन्सिक्यूटिव नंबर है तो दो का गैप आ गया. इस दो के गैप को आधा आधा बांट दो, आधा इधर आधी आधा, आधी आधे बांट लें. थोड़ी सी ये जमीन थोड़ा सा तेरा भी होगा, थोड़ा मेरा भी होगा, अपना ये आशियां. बहुत अच्छा गाना है, माई डॉटर लाइक्स इट अ लॉट. So, ये 28 आ जाएगा और ये 26 आ जाएगा. तो इसमें दो ऐड कर देंगे भाई, 30 आ जाएगा. इसमें से दो माइनस कर देंगे, 24 आ जाएगा. क्योंकि इवन थे तो दो का गैप ले लिया, कॉन्सिक्यूटिव थे तो गैप नहीं लेंगे. अब मान लेते हैं कि भाई आपका जो क्वेश्चन है वो इसमें, ये क्वेश्चन में, इसी में मैं थोड़ी हेर फेर करता हूँ, ठीक है. यहाँ पे बोल देता 6 कॉन्सिक्यूटिव नंबर्स, ठीक है. तो हम क्या करते, 27 को वहीं रखते, राइट. और इसके इधर जाएंगे और इसके इधर जाएंगे. गैप जो था इवन नंबर में, दो का गैप होता है, आधा आधा कर दिया. 28 इधर कर दिया भैया, 26 इधर कर दिया, 30 इधर कर दिया और 24 इधर कर दिया और 32 इधर लिख दिया. सो 32 बिकम्स द हाईएस्ट लार्जेस्ट नंबर. आर यू अंडरस्टैंडिंग इट? लेट्स डू दिस क्वेश्चन. ये करके दिखाओ फटाफट दोनों क्वेश्चन, बिना एक्स के करना है बेटा जी. Do it fast. Very good. Medha, Honey, Harsimran, Sahil, Amardeep, Bhuvesh, Ankit Gupta, Honey Gala. Very good. Aap hi naam roshan karenge. I am very sure you will get into the best institutes in the country. Right? Average of 7 consecutive hai. 7 hai. Toh middle wala average ho jayega aapka.
एक दो तीन, एक दो तीन। सो भैया 7 है ना, तो ये 33 एवरेज आ गया। तो हमें हाईएस्ट पता करना है 34, 35, 36, लोएस्ट 32, 31, 30। आंसर आ गया जी, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन देखते हैं, 6 नंबर हैं, तो 1, 2, 3, 1, 2, 3, ये मिडल में एवरेज आएगी। मिडल वाला नंबर एवरेज नहीं आएगी, मिडल में एवरेज आएगी। कितनी एवरेज है भाई? 15। गैप कितने का है? इवन है, 2 का गैप है। तो 2, 2, 1 इधर, 1 इधर, पहले में 1-1 लेके जाएंगे, 16 और 14। अब 2-2 से चलेंगे, 18 और 20। इधर गए 12 और 10। भैया स्मॉलेस्ट नंबर आ गया 10, लार्जेस्ट नंबर आ गया 20। ये समझ आनी चाहिए आपको, ऐसे ऐसे है तो आपका क्वेश्चन अच्छा हो जाएगा। इसको थोड़ा मॉडिफाई किया है, प्लीज ट्राई डूइंग द क्वेश्चन, थोड़ा सा मॉडिफाई किया है मैंने इसको। 5 नंबर है बेटा, 1, 2, 3, 4, 5, ये मिडिल वाला एवरेज आ जाएगा आपका, कितना है? 95 है। और ये अब ऑड है, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट नंबर मेरे 5 है, ठीक है, ऑड नंबर है, 2-2 का गैप होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा 97, यहाँ पे आ जाएगा 99, यहाँ पे बेटा जी 93 आ गया, और यहाँ पे 91 आ गया। ए बी सी डी है, हाँ, कॉन्जिक्यूटिव ए बी सी डी, सो दे बिकम्स ए बी सी डी ई। तो हमें किसका पता करना है? सी और ई का मल्टीप्लीकेशन पता करना है। 9405 आ जाएगा, हाँ, 9405 आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। 6 कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स, 6 कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स, इनका 16 है, तो बेटा 1, 2, 3, 1, 2, 3, यहाँ पे हमारा मिडिल नंबर आएगा, पर ये मिडिल में नहीं आएगा, है ना, मतलब ये मिडिल नंबर नहीं आएगा, मिडिल में आएगा। तो ये 16 आ गया, ऑड हैं, तो 2-2 का गैप होगा, तो 1 का गैप इधर, 1 का गैप इधर, 17 और 15, ये 19 हो जाएगा, ये 21 हो जाएगा, और ये आपका 13 हो गया, ये 11 हो गया। तो 11 गुना हाईएस्ट और लार्जेस्ट का, स्मॉलेस्ट और लार्जेस्ट का प्रोडक्ट पता करना बेटा जी, 231 आंसर आ गया, ठीक है। तो धीरे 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 देखा कैसे मैंने उसको बिल्ड किया आपको, राइट। मैं सीधा इसी क्वेश्चन से भी स्टार्ट कर सकता था, तो इसमें क्या होता कि जो अच्छे वाले लोग हैं, है ना, जो हाई लेवल जिनका क्वांट है, वो तो समझ जाते कि भैया क्या किया है, पर जो हमारी देसी जनता है, वो बेचारे गरीब लोग का प्रॉब्लम हो जाता, ठीक है। इसीलिए आई ऑलवेज प्रेफर बिल्डिंग फ्रॉम द बेस, राइट। यू गॉट दिस क्वेश्चन गाइज? ओके, वेरी गुड। फास्ट प्रोडक्ट के लिए शुभम, मैं ना एक क्लास लूंगा अलग से, वैदिक मैथ्स की क्लास है, जिसमें स्क्वायर्स और मल्टीप्लिकेशन करवाएंगे, वो थोड़ा सा सबको आ जाने दो, वो करेंगे तब, है ना। बिकॉज फास्ट कैलकुलेशन ओनली हेल्प्स यू गेटिंग आंसर क्विकर, राइट। यू हैव टू फोकस ऑन गेटिंग द आंसर्स, राइट। ओके, डू दिस क्वेश्चन गाइज क्विकली, फटाफट बताओ भाई ये क्वेश्चन मेरे को। शेयर करते रहा करो बच्चा लोग, राइट। शेयर अमंग योर फ्रेंड्स, अमंग ऑल द ग्रुप्स दैट यू आर पार्ट ऑफ, दैट देयर इज ए फ्री कोर्स YTCAT 2020। इट्स ए 200 आवर्स कोर्स, लॉन्ग 200 आवर्स कोर्स, कंप्लीट कोर्स आई विल बी कवरिंग। राइट नाउ वी आर गोइंग मंडे टू फ्राइडे 12 o'clock, एंड आफ्टर दैट यू नीड टू अपियर फॉर द टेस्ट ऑन ऐप, राइट, एंड देन डू सॉल्व असाइनमेंट ऑल्सो, सो विच विल हेल्प यू, यू नो, understanding concepts better. जी, तो इसको आंसर आएगा भाई 62.6, इसमें जोड़ दिया, ये हो गया आपका 07137 डिवाइड बाई 2, isn't it 68.5, ठीक है, 68.5 आ जाएगा आंसर, ठीक है। आ रहा है भाई सबका? गुरप्रीत, मृदुल, अकृति, साहिल, ये गलत है आंसर, ये आंसर आ सकता है अगर हर सेक्शन में सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हो, राइट। सेक्शन ए में और सेक्शन बी में अगर सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे तो ये आंसर आएगा, बट बेटा अगर अलग अलग स्टूडेंट हुए तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। अगर सेम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है तो ये आंसर आ गया। अब मैं आपको बताता हूं, अलग अलग स्टूडेंट है तो क्या करना है आपको। मान लीजिए इसमें आपके हैं
15 स्टूडेंट राइट, और इसमें है आपके 25 स्टूडेंट राइट। नाउ फाइंड द एवरेज। सेक्शन ए में 15 बच्चे हैं, बी में हैं आपके 25, टेल मी द एवरेज। Quickly tell me the average. फटाफट थोड़ा कैलकुलेशन करना पड़ेगा, करो। अब ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा हमारे लिए ये क्वेश्चन करना। क्यों मुश्किल हो जाएगा भाई? क्योंकि ये एवरेज को मल्टीप्लाई करेंगे 62.6 मल्टीप्लाइड बाय 15 प्लस 74.4 मल्टीप्लाइड बाय 25 डिवाइड बाय 40, दैट शुड गिव यू द आंसर। इसका आंसर लिख के कमेंट बॉक्स में डाल देना, ठीक है। हम आगे चलते हैं, करते हैं, कराऊंगा, डोंट वरी। ये वाला क्वेश्चन करो, ये थोड़ा सा कैलकुलेशन इंटेंसिव हो गया था, ये क्वेश्चन करो, इसमें आप आराम से कैलकुलेशन कर पाएंगे। फटाफट बताओ मेरे को आंसर क्या आएगा, ठीक है। तो फंडा क्या होता है भाई, n1x1 प्लस n2x2 डिवाइड बाय n1 प्लस n2, दिस इज नोन एज वेटेड एवरेज। पहले जो मैंने एवरेज करवाया आपको वो इंडिविजुअल एवरेज था, जिसमें हमने इंडिविजुअल के स्कोर को ऐड किया। अब जो एक सेक्शन है उसमें हमारे जैसे यहाँ दिया 20 स्टूडेंट हैं राइट, और उनका एवरेज 45 है, दूसरे 30 का स्टूडेंट का एवरेज कितना है 50 है, तो इसको गुना किया 20 गुना 45 प्लस 30 गुना 50 डिवाइड बाई। अब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का ही करना है, कई बार लोग यहाँ पे जो नीचे है ना x1 प्लस x2 कर देते हैं, एवरेज का जोड़ कर देते हैं, नहीं भैया 20 और 30 कितना आ गया 50 राइट, ये आ गया 900 और 1500, 2400 बटा 50, इट इज इक्वल टू 48। आर यू गेटिंग 48 एवरीवन? बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा, कैन यू डू दिस क्वेश्चन क्विकली? पहले वाला तो 48 आ गया आपका, एवरीवन गेटिंग 48, डू दिस क्वेश्चन, गिव मी द आंसर। Quickly give me the answer, guys. Okay, most of you have given it like this. So we do 35 into 22 plus 28 into 25 divide by 35 plus 25. 770 प्लस 700 डिवाइड बाय 60, दिस इज व्हाट वी डू, 1470 बटा 60, ये कट हो गया 49/2, 24.5। अब अगर मैं आपको आंखों आंखों में बता दूं भैया ये रहा आंसर, तो कैसा लगेगा आपको? थोड़ा गलत लगेगा राइट, कि कुछ भी नहीं करना यार, ऑप्शन ऑप्शन कुछ मतलब कैलकुलेशन नहीं करना, सीधा ऑप्शन देखो आंसर आ जाएगा। आप कहेंगे सर ये कैसे आ जाएगा? इसके लिए हमारा पहला रूल जो है वो मैं आपको बताता हूँ, उसको कहते हैं ये वाला रूल, ठीक है। एक क्वेश्चन और करते हैं, फिर करके बताऊंगा, फिर बताता हूँ रूल। चलो रूल सीख लो पहले, फिर क्वेश्चन कर लेंगे।
रूल है जिसकी लाठी उसकी भैंस, ठीक है, बड़ा अच्छा रूल है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, सबने सुना होगा ये, ठीक है, गाय भी उसी की है, राइट, और बकरी भी उसी की है, खाली भैंस नहीं, डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अब इसमें कैसे लगेगा जिसकी लाठी उसकी भैंस, देखो ये 35 लोग हैं, इनका एवरेज है 22, ये 25 लोग हैं, इनका एवरेज है 28। अगर मैं ये लोगों को भूल जाऊं कि कितने कितने हैं, नॉर्मल तरीके में मेरा एवरेज 25 आना चाहिए, क्योंकि एवरेज इज ऑलवेज बिटवीन हाईएस्ट एंड लोएस्ट, 25 आना चाहिए या नहीं आना चाहिए भैया? अब जब मेरा एवरेज 25 आ रहा है, तब आ रहा है जब ये दोनों इक्वल है, हमने मान लिया इक्वल है, पर इक्वल है नहीं, इसमें बंदे कम है, इसमें ऊपर वाले में ज्यादा है, तो जो कम एवरेज है उसकी वेटेज ज्यादा है, राइट, तो भैया ये थोड़ा सा इधर की तरफ जाएगा, 25 से थोड़ा सा कम आंसर आएगा, आंसर, ठीक है। दिस इज वेरी गुड वे टू अवॉइड कैलकुलेशन दैट वी यूजली एंड अप डूइंग इन आर एग्जामिनेशन, हाँ, उन कैलकुलेशन को थोड़ा अवॉइड करने का ये बहुत अच्छा तरीका है, ठीक है। इज इट क्लियर टू यू ऑल स्टूडेंट्स? वेरी गुड। अब देखो इसमें मैंने बोला कि जिसकी वेटेज ज्यादा होगी, मेरी एवरेज, मेरी भैंस उधर की तरफ जाएगी। अगर दोनों की वेटेज बराबर होगी तो आप बोलेंगे सर 25 से कम तो 23 भी है, भैया थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी लगाना पड़ता है। अगर यहाँ पे ये 85 होता तो भैया लठ बहुत मोटा है, क्योंकि ये है 25, ये है 85, तो बेटा जी इसका मतलब इधर बहुत ज्यादा दूर है, तो मेरा आंसर 23 के पास में आएगा, राइट, 23 के पास में आएगा। वी कैन सी इट, है ना, ये 22 है, ये 28 है, इसको लाइन पे भी ड्रॉ करके देख सकते हैं, राइट, तो मेरा यहाँ एवरेज आ गया 25। अब यहाँ पे 10 बंदे हैं और यहाँ पे 20 बंदे हैं, तो मेरा कहीं पे यहीं कहीं पे आएगा आंसर, राइट, और अगर हमारे यहाँ पे 40 बंदे हो जाएंगे तो आंसर बहुत पास में आ जाएगा। जितना ये इससे ज्यादा बड़ा होगा उतना आंसर उसकी तरफ आएगा, क्योंकि लॉ सिंपल सा है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। ये वाला क्वेश्चन करके बताना भैया फटाफट। 45 लोग हैं, ये ऑप्शंस ठीक नहीं है, ऑप्शंस गलत हैं इसमें, ठीक है, 45 लोग हैं, 32 एवरेज है, 35 लोग हैं, 24 एवरेज है, ठीक है। अब हम इसका एवरेज ले लेते हैं भाई, इसका क्या आ गया, 56 डिवाइड बाई 228 एवरेज आ गया, क्योंकि मेरी ये लाठी बड़ी है, 45 है, तो ये 28 से ज़्यादा होगी, ये 28.5 भी हो सकता है और ये 29 भी हो सकता है, बट ये 30-35 नहीं होगा, बहुत ज़्यादा ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। आर यू अंडरस्टैंडिंग इट, गॉट इट एवरीवन? सो यू कैन नो दैट दिस शुड बी टूवर्ड्स द हायर वैल्यू, बिकॉज जो हायर है उसकी लाठी मोटी है। ओके, डू दिस क्वेश्चन क्विकली, एग्जाम का क्वेश्चन है, फटाफट आंखों आंखों में करके बताओ इसको। गाइस प्लीज डोंट फॉरगेट टू शेयर, सब्सक्राइब, इफ यू आर लाइकिंग द क्लासेस प्लीज डू शेयर, कर देंगे आप, आई एम वेरी होपफुल। अब देखो भाई 12 लोग हैं, इनका सैलरी 18,000 रुपये है, 15 लोग का सैलरी 16,000 रुपये है, अगर ये दोनों इक्वल होते तो आंसर 17,000 आता, इजंट इट, क्योंकि ये वाले लोग कम वाले ज़्यादा हैं, तो 17,000 से थोड़ा सा कम आएगा, ये मेरा आंसर आ गया, ये आ ही नहीं सकता, ये एग्जैक्ट आंसर है, ये बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, ठीक है, ये थोड़ा और एक्सपीरियंस ही आ जाएगा, अगर यहाँ 25 हो जाता फिर ये आंसर आ सकता था, ये भी बताऊँगा, इसका भी शॉर्टकट बताऊँगा मैं आपको, डोंट वरी, बट अभी के लिए आप समझिए कि उससे थोड़ा सा दूर होगा, राइट। वन मोर क्वेश्चन, जस्ट अप्रॉक्सीमेटली टेल अस द वैल्यू, 18 लोगों का वैल्यू है 27,000, 12 लोग का वैल्यू है 24,000, ये अगर समझ लिया ना आपने, ये फंडा समझ लिया, तो आपके बहुत काम आने वाला है ना, यू आर गोइंग टू गेट अ लॉट आउट ऑफ इट, सो दिस एवरेज कम्स आउट टू बी 25,500, 25,500 मेरी एवरेज बनती है, क्योंकि इसका वेटेज ज्यादा है, तो मैं थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव कर जाऊंगा,
मैं कहूँगा भैया 26,000 या इसके आसपास हमारा आंसर आएगा, मे नॉट बी एग्जैक्टली 26,000 बट नियर टू दैट, ठीक है। और ये देखना है कि लाठी किधर जाएगी, या 25,800 भी कह सकते हो, 25,900 भी कह सकते हो, बट 26,500 नहीं कहोगे, 26,500 बहुत दूर चला जाएगा, ठीक है। 25,800 कैन बी वेरी गुड गेस, राइट गाइस। ओके वन मोर क्वेश्चन, ट्वेंटी एट लोगों का 35,500 और 42 लोगों का है भैया 37,000, तो मेरा एवरेज जो है इसके बीच में 1,500 का गैप है, तो 1,500 इक्वली डिवाइड हो जाना चाहिए, बट क्योंकि ये 37,000 वाला ज़्यादा है इसका वेटेज, तो इधर की तरफ हम थोड़ा ज़्यादा वेटेज दे देंगे, ठीक है, थोड़ा सा ज़्यादा दे देंगे इधर की तरफ वेटेज, ठीक है। तो मैं इसको 750 ऐसे करता हूँ, 1,000 इसको दे देता हूँ और 500 इसको दे देता हूँ, तो मेरा आंसर आ जाएगा 36,400 ले लो, 36,300 ले लो, राइट, दिस शैल बी द आंसर। 36,500 भी ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, उसके आसपास में ही आएगा 36,400, या उत्तम कुमार वी कैन राइट इट 36,400, गॉट इट। अब आपके मन में क्या चल रहा होगा, पता है मेरे को क्या चल रहा है आपके मन में, कि सर अगर हमारा ऑप्शन क्लोज में आ जाए, कोई बात नहीं, ये क्वेश्चन करो फिर बताता हूँ, डू दिस क्वेश्चन, ठीक है, इस क्वेश्चन के बाद बताता हूँ, सब शंकाओं का समाधान करेंगे। 60 लोगों का एवरेज है 14 और 20 लोगों का एवरेज है 18, नॉर्मल एवरेज कितना बनता है भैया 16, मेरा आंसर आएगा 15, ठीक है, क्योंकि भैंस आधे रास्ते तक ही जाएगी, कब, जब जब मेरा यहां पे वैल्यू इस वैल्यू से 3 गुना होता है, If this value is 3 times, right? Then you take it to the half of the average, assumed average and the lower value. और जिसकी जिधर भैंस भाग रही है, right? बाकी केस में इसके बीच में ही रहेगा और 99% क्वेश्चन इस चीज से हो जाते हैं, क्योंकि आपको एक बहुत सटीक रेंज मिल जाता है कि अगर भैया 3 गुना होगा, अगर ए का वेटेज बी की वेटेज से 3 गुना होगा तो ही ये हाफ तक जाएगी, 3 गुना से ज्यादा होगा तो हाफ क्रॉस करेगी, 3 गुना से कम होगा तो भैंस इधर रहेगी। तो इट इज ए वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट जो हमने वर्क किया, कि हम यहाँ वैल्यू लिख लेंगे, ये ए का एवरेज लिख लिया, ये बी का एवरेज लिख लिया, मान लो कोई भी रैंडम वैल्यू 32 लिख ली और ये लिख ली 40, तो नॉर्मल केस में एवरेज क्या बनता है मेरा 36 बनता है, जब ये इक्वल हो जाएंगे तो एवरेज 36। अब मान लीजिए जो ए है वो बी से थोड़ा सा ज्यादा है, कितना ज्यादा है, अगर ये 2 गुना है, 1.5 गुना है, 0.5 है, तो कोई जब तक ये 3 गुना नहीं होता, जब तक ये 3 गुना नहीं होता, ए बिकम्स 3 times, ये 34 क्रॉस नहीं करेगा, जैसे ही जब तक ये 3 गुना नहीं होता, ये 38 क्रॉस नहीं करेगा, बाकी आप सब अंदाजा लगा सकते हैं। आर यू अंडरस्टैंडिंग इट, कितने गुना है, गुना में देखना है, अगर मान लो ये 125 बंदे हैं और ये आपके 375 बंदे हैं, तो आपको पता लग गया भाई ये 3 गुना है, तो एग्जैक्टली 38 आ जाएगा। अब ये इसने बोला ये 125 है, ये 200 लोग हैं, ठीक है, ज़्यादा तो है बट बहुत ज़्यादा नहीं है, तो आप कहेंगे सर 37 के पास में आएगा, राइट, इज इट क्लियर टू यू ऑल, तो ये प्रैक्टिस के साथ समझ लेना और ये बहुत हेल्प आएगा आपको कैट एग्जामिनेशन में और किसी भी एग्जामिनेशन में, ये आपको हेल्प करता है। वन मोर क्वेश्चन, आई नो आपके दिमाग में ये चल रहा है कि सर अगर ऑप्शन क्लोज आ गई तो क्या होगा, इस क्वेश्चन में वही है, 24 लोगों का एवरेज है मेरा 87.5, 24 लोगों का एवरेज है 87.5 और 6 लोगों का एवरेज है 97.5, ठीक है, 6 लोगों का एवरेज क्या है 97.5। अब देखो भाई इसका जो एवरेज आ जाएगा 92.5 आ गया, सो नॉर्मली दिस शुड बी माई एवरेज, राइट, बट क्योंकि ये इसके 3 गुना से भी ज्यादा है, तो इसका जो ये मिडल बनता है, जो कि बनता है 90 है, उसके भी बियॉन्ड होगी ये, 90 से कम होगी ये, मतलब 87 और 90 के बीच में आएगी, तो भैया यही ऑप्शन एक एलिमिनेट हुई,
ये भी 90 से कम है, ये भी 90 से कम है, ये भी 90 से कम है। अब हमारे लिए पंगा खड़ा हो गया, भैया क्या करेंगे। तो यहाँ पे हमारा तीसरा रूल आज का और आखिरी जो प्रोसेस है वो लगाएंगे, वो क्या कहते हैं, इफ कबूतर इज एडेड टू कबूतर, कबूतर रिमेन्स कबूतर, गधों में गधा डालने से गधा गधा ही रहता है, एवरेज इज एडेड टू एवरेज, देन एवरेज रिमेन्स एवरेज। समझो, इफ एवरेज इज एडेड टू एवरेज द एवरेज रिमेन्स एवरेज। अब मान लो ये 24 लोग हैं, इनका वजन है 87.5 किलो, ठीक है, ठीक है भाई, 24 लोगों का वजन 87.5 है, ओके। अब अगर बताओ कि 6 लोग और आ जाएं और उनका वजन भी 87.5 होगा तो एवरेज 87.5 ना आएगी, आएगी ना एवरेज 87.5। अब हुआ क्या, मेरे 6 लोग आए बाहर से, वो कितना एक्स्ट्रा लेके आए, 10 kg, हर एक बंदा 10 एक्स्ट्रा लेके आया, ठीक है, और टोटल लोग कितने हो गए, 30 हो गए, क्योंकि टोटल क्यों लेने हैं, क्योंकि खरबूजा कटेगा सब में बटेगा, ठीक है। मान लो भाई ये लोग थे पहले वाले, ठीक है, ये 24 लोग थे, इनका वेट था 87.5। अब उसके बाद 6 लोग और आए, वो किसके जैसे थे, थोड़े इसके जैसे थे, थोड़े मोटे थे, राइट, उनका वेट कितना था, 97.5। अब हमने इनको कहा कि भैया ऐसा करो, थोड़ी देर के लिए अपना 10-10 किलो बाहर रखा, ये 10-10 किलो 6 बंदों ने बाहर रख दिया, 60 किलो बाहर रह गया हमारे पास, राइट, यस नो, ठीक है। अब हमारा एवरेज हो गया 87.5, क्योंकि ऊपर वाले भी 87.5 है, ये भी है, तो थोड़ी देर में इन्होंने बताया कि भैया तुम्हारा 10 किलो, बोले ये तो बाहर है, तो इस 10 किलो को बांट लो, सब में बराबर बांट लो, 30 में बांट लिया तो आ गया 2, ये 2 है, ये सब में ऐड हो जाएगा, खरबूजा कटेगा सब में बटेगा, इसमें 2 ऐड कर दिया, 89.5। इसको स्टिकर अप्रोच कह लो, इसको अलग अलग नाम से अप्रोच से हम जानते हैं, 60 इज अबाउट, सो दैट इज एवरेज इंक्रीज बाय 2, एग्जैक्टली। इसको याद कैसे रखेंगे, नेट एवरेज कैसे निकालते हैं, नए लोग एक्स्ट्रा कितना लेके आए और डिवाइड बाय 3, टोटल कितने हो गए, और लोअर वैल्यू को एवरेज मान लेना है, ठीक है, लोअर को एवरेज मानना है, ईजी रहता है। क्लियर हो गया भाई क्वेश्चन, अब इस पे क्वेश्चन करते हैं, 4-5 प्रैक्टिस हो जाएगी, फटाफट चक दो फटे। 43 लोगों का एवरेज ये है, 17 का एवरेज ये है, व्हाट विल बी द एवरेज, अदरवाइज करोगे ना यार वैसे ही धुआं निकल जाना है आपका क्वेश्चन करने में। यहाँ पे क्या करना है, 87.5 को एवरेज मान लेना है, हमने मान लिया 87.5 एवरेज, प्लस कर दिया, कितना एक्स्ट्रा लेके आए भाई ये 12 हर एक बंदा एक्स्ट्रा लेके आए, कितना बंदा थे, ये बंदे थे हमारे 17, टोटल भैया कितना हो गया, लोग कितने हैं, टोटल 60 हो गए। क्लियर हो गया, समझ, ये हर बंदा 12 एक्स्ट्रा लेके आ रहा है, तो ये 5 पे कट गया और ये आ गया आपका 17/5 होता है 3.4, तो इसमें 3.4 ऐड कर देंगे, 90.9 आंसर आ गया। और आप इमेजिन कर सकते हो कि 43 × 87.5 प्लस 99.5 × 17 डिवाइड बाई 60, ये कैलकुलेशन करके देख लेना, 50 सेकंड से कम ये कैलकुलेशन नहीं आएगा, राइट, आर यू अंडरस्टैंडिंग इट। और ऐसा बहुत सारा कैलकुलेशन है जो आपका फास्ट हो जाएगा यूजिंग दिस कबूतर कॉन्सेप्ट, यूजिंग दिस गधा कॉन्सेप्ट, राइट, 90.9 आ गया, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है भाई, इस अप्रोच से समझ में आ गया। तो नॉर्मल जो N1X1 करना है वो छोड़ दीजिए, सबको सेम मान लीजिए, उसमें डाल दीजिए, जो आएगा वो आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चन करके दिखाइए, सचिन ने 52 इनिंग्स में 33 रन बनाए, अगर 137 रन बनाए उसने नेक्स्ट इनिंग में, व्हाट विल बी हिज एवरेज, ठीक है। अब हम क्या कहते हैं भाई, शुरू वाले एवरेज 52 हो गया, अगर वो 52 रन ही बनाता नेक्स्ट इनिंग में, 34 नंबर इनिंग में, तो एवरेज उतनी ही रहती, तो 52 इज द एवरेज प्लस, बट उसने कितने रन एक्स्ट्रा बनाए भैया, उसने बनाए 85 रन एक्स्ट्रा, इजेंट इट, कितनी इनिंग में, एक इनिंग एक्स्ट्रा में, बस एक ही लेंगे, डिवाइड बाय कितनी इनिंग, टोटल कितनी हो गई हमारी, 34 हो गई, तो यहाँ से हमारा ये कट होके 2.5 आ गया, ढाई आ गया, तो इसमें ढाई ऐड कर दिए, 54.5 इज द आंसर। इज इट क्लियर टू यू ऑल,
one more question, guys. Right? I hope you can do questions like this, number of questions like this, right? Sachin ki average, right? Kisi aur player ka temperature hoega Monday, Wednesday, Friday ka, right? Bada achha question hai. वो भी हम कल करेंगे. उन क्वेश्चंस को हम इसी कॉन्सेप्ट से करेंगे. क्या क्वेश्चन है लिख लो. चलो मंडे प्लस वेडनेसडे प्लस मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे. मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे का जो टेम्परेचर है दैट इज इक्वल टू दैट टेम्परेचर इज इक्वल टू 39.8. इफ वी टेक टेम्परेचर ऑफ ट्यूसडे वेडनेसडे एंड थर्सडे द एवरेज टेम्परेचर इज इक्वल टू 41.3. ठीक है. अब इनका ये एवरेज है डिवाइड बाय थ्री. ठीक है. इफ टेम्परेचर ऑफ मंडे इज इक्वल टू 37.2 डिग्री फाइंड द टेम्परेचर ऑफ थर्सडे. थर्सडे का टेम्परेचर फाइंड करें. ये क्वेश्चन आपने करके आना है. कल इसी क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे और टाइम बताना कितना लगा. और जो लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं प्लीज पुट दिस यू नो आंसर इन योर कमेंट्स बॉक्स. ठीक है भाई. ओके गाइस, सो दिस इज इट. मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे का टेम्परेचर 39.8 डिग्री सेंटीग्रेड है. ट्यूसडे वेडनेसडे और थर्सडे का टेम्परेचर 41.3 डिग्री सेंटीग्रेड है. मंडे का टेम्परेचर अगर 72 डिग्री सेंटीग्रेड है थर्सडे का टेम्परेचर क्या होगा. टिपिकल कैट टाइप क्वेश्चन. इसमें हम चार लोग भी ले सकते हैं. क्वेश्चन को और मज़ेदार बना देंगे. राइट. और जिनका 51.5 लिखा है ये गलत हो जाएगा. राइट गाइस, ध्यान से करना. अच्छा 54.5 पिछले वाला क्वेश्चन है. ठीक है. ओके गाइस, सो कल जो हम क्लास करेंगे नेक्स्ट क्लास मतलब जो रहेगा उसमें हम कंसेप्ट ऑफ एडिशन, कंसेप्ट ऑफ डिलीशन, कंसेप्ट ऑफ रिप्लेसमेंट, राइट, मिसिंग और डबल रोल एंड क्वेश्चन ऑन एजेस, एवरेज ऑफ नॉन लीनियर वेरिएबल. सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू डू व्हेन वी विल बी डूइंग द एवरेज एडवांस एंड वी विल बी डूइंग लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस. राइट. And please, please, please make sure you do this basics thoroughly. पहला फंडा खरबूजा कटेगा, सब में बटेगा. Average को equally divide कर देना है. दूसरा फंडा था भैया average के जिसकी लाठी उसकी भैंस. हाँ, though it doesn't look like भैंस but मान लीजिए कि ये भैंस है. So जिसकी लाठी उसकी भैंस. हाँ, और तीसरा फंडा if कबूतर इज एडेड टू कबूतर, कबूतर रिमेन्स कबूतर, गधों में गधा डालने से गधा गधा ही रहता है. राइट. सो गाइज, आई थैंक यू वेरी मच फॉर दिस वंडरफुल ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स टू दिस. मेक श्योर दिस रीच इज मोर एंड मोर पीपल. सो प्लीज डू शेयर दिस थिंग विद योर फ्रेंड्स. राइट. एंड नो शेयर सिंबल इज दिस. प्लीज डू शेयर विद योर फ्रेंड्स. And then you have to, what you call it as, like, and please do write comments, right, so that people are able to get to know, those who have watched the video. Please do write it in the comment section, not in the chat section now, right, how you find the video. And then there is a bell icon which you need to press and subscribe. And I hope these courses helping you all. And please let me know how you are finding this course. And thank you very much. All the best for your CAT examination.